दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी वाले प्रयोग के बारे में जिससे आपकी सूखी खांसी बिल्कुल भी गायब हो जाएगी। दोस्तों सबसे पहले आपको मुलेठी प्लस मुनक्का प्लस शहद प्लस मिश्री समान भाग में मिलाकर 3-4 बार लेना है दोस्तों दिन में। और दूसरी ये है कि एक बड़ी इलायची भूनकर पीसकर शहद सूखी खांसी आना बंद हो जाएगी दोस्तों। इस तरह से मिला के खाने से आप लोगों को बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है। कुछ नया जानने को मिलता है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन जरूर कीजिएगा दोस्तों। यही आयुर्वेदिक चीज़ें सबसे पहले पाने के लिए हमारी चैनल पे